का लाड़ा के सवा बार पकी दे नर के कोश पाया जगह शिकार आधा तो कोई जाऊंगा अपन निशाना मतलब आज शिकार कर रहा थे विदात में रोज आए हैं पर सजाने के वठी आए कि दोस्तन पखी गुजा कोन ने का जो हलो में पखी बटे मोकलना दोस्तन ने कोई तो याद है शिकार में को उन खुद में यार जाते शाह साहब के यार साईं जानी है तो आप सुनाई आए सुभान अल्लाह और साईं हरी माशाअल्लाह कई या के पाजी का जाठो माना समझा तो साईं जो लग मोटी आए पखी में सजाने को ते यार तक वखा के पखी के जब 24 कहिया 4 के भाई जो भी थी लाव अटारी पखी केरल सादा होते जे पखी को ने जी असाई 14 तो असा बंदूक जे पीटी तो वाह वाह आदा पखी जो न पीटी चला पखी अस्सलाम वालेकुम बयान करना हां मैं तू भी बयान कर खुलासा बता जोकी दो गला पक्षी ने जेसु ता मानो मदो भी तो है इन्हीं जे करे पर चोटी भी करना है पर मकसद है तो बंदूक जो तोप जी जो पानी जे पक्षी है बंदूक खाना जो जोर खबर सब का जो कम ना है जो तो पानी जो पक्षी ना बागा ने चित्र के हर कोई बंदूक आने डाटा जे पक्षी के केरल या पतो मोटा इन्हीं जे का जोर खबर और इना में असा माथे पे पर याद किया के मां चावा तो सजाद साथ मुकाबले में कोई भी ना है मतलब नजर भी लगे तो आराम कर दो भाई के गाल लगा जबर के बता छोटा सा ये भी ऐसा शिकार सदा रहा तो तकरीबन मां के अगर 19 साल से है ऐसा शिकार क्या होना पक्षी की जिन्स में भी जिन्स है अजो के पक्षी में जो के पे आए मां समझा दो हारा पे आए बुअर पे आए चार जिन्स हां त्रिकोश पे आए जीतला पे आए जीतला पे आए मां चार वाले ना भी असा पूरे नहीं आए होते में 42 पक्षी टोटल देवाला इसको में आसाम है पहले नंबर में तो सजाद आटा लिए तो में आदीला जो हां हिनवत हो पर असानी मां फिल्म रिकॉर्डिंग तो करे जो नंबर हुआ है बाकी इनमें फर्क भी है समझो नहीं थे तो सिटी का बंदे पर ये फर्क जो वजन सुधा पारा है लाए भी का ये चाल हां जन से दिया मैं जना के लिए खाना बच्चा को काढो ये सिटी वाली चुप कर दिया मैं तो एक सिंगल नहीं दी आए हां तो के ये इनमें डिफरेंस थी बिनी में हां ये चिलियन थे ये रशियन में जिन आई भाई माना मेलन ये रसे इन्हें रिसो दिल दे घटा सारी नहीं बढ़िया हां सिटी दे याद की हमने का जो घर का है सबका कहती थी चला हजार ले लो सिटी दे हद दे कर आज नहीं वो है ले आपको इसका ताज नहीं है ना बाकी तो उधार से यासी पखी ॾाढो सुठो पहिरों टोलो आहे हौसला ते कूड़ विया मथे विया तमामु नयो हौसला ते मां हिकिड़ो किरियो वरी माना मोटिया फिरिया उन में वरी हौसला माना हुयो
दोबारा कभी सीखे नहीं તાળી હોય છે તાળી